પોરબંદરમાં યોજાઈ રહેલી રાષ્ટ્રીય તરણ સ્પર્ધામાં અનેક તરવૈયાઓ આવશે ત્યારે શ્રીલંકાથી ભારત સુધીનો કિલોમીટર દરિયો તરનાર દિવ્યાંગ ખેલાડી પણ પોરબંદર ખાતે રાષ્ટ્રીય કક્ષાની દરિયાઈ તરણ સ્પર્ધામાં ભાગ લેશે પોરબંદરના આંગણે રાષ્ટ્રીય કક્ષાની દરિયાઈ તરણ સ્પર્ધાનું આયોજન કરાયું છે જેમાં દેશભરના પેલા સ્વિમર પણ ભાગ લેશે આ સ્પર્ધકોમાં મુંબઈની રેકોર્ડ હોલ્ડર તૈરાકજી અમદન રાય પણ ભાગ લેશે

मुंबई में चौदह किलोमीटर की स्विमिंग किया था और वहीं से दिया के चैनल स्विमिंग का करियर स्टार्ट हुआ था 2022 थाउजेंड ट्वेंटी टू पाल की स्टेट श्रीलंका से, से इंडिया 29 किलोमीटर की दूरी दिया ने तेरह घंटा दस मिनट में खत्म करके एक इतिहास बनाया था ये फर्स्ट टाइम हुआ था एक स्पेशल ने नॉर्मल के रिकॉर्ड को तोड़ा था 28 जुलाई 2024 इंग्लिश चैनल जो ओपन वाटर स्विमिंग का सबसे टफेस्ट चैनल माना जाता है और 150 तो साल की हिस्ट्री में किसी स्पेशल बच्चे ने स्पेशली ऑटिजम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर ने उस रन को पार नहीं कर पाया था जिया ने इसको 17 घंटा 25 मिनट में कंप्लीट किया था और 2025 में जिया ने कैथरीना चैनल जो सेकेंड टफेस्ट चैनल है वर्ड तो का उसको 15 घंटा एक मिनट में खत्म किया था जिया के इस स्विमिंग अचीवमेंट को हमारे पीएम साहब ने अपने मन की बात में कवर किया था और जिया को 2022 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जिया फर्स्ट ओपन वाटर स्विमर है जिसको ए अवार्ड मिला टू में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जो डिसबिलिटी का हमारे राष्ट्रपति महोदया ने जिया को दिया है और 2024 में जो ओसा एवार्ड जिसको बोलते हैं वर्ल्ड ओपन वाटर स्विमिंग एसोसिएशन अवार्ड हिंदुस्तान की जिया पहली ओपन वाटर स्विमर है जिसको ए अवार्ड मिला हुआ अगेन मैं आपको एक लाइन कोट करना चाहता हूं और स्पेशली आई वुड लाइक टू थैंक श्री राम शिव सिंह क्लब पोरबंदर जिन्होंने 2019 में जिया को मौका दिया जो कि इनकी मिनिमम एज थी 14 साल और जिया के लिए उन्होंने एज बेबर्स दे के टेन ईयर्स सेवन मे जो जिया ने कॉन्फिडेंस आया और जो एक जर्नी शुरू हुई है वो अभी तक अनस्टॉपेबल है एंड वी बिलीव कि इस साल जिया नार चैनल की स्विमिंग कंप्लीट करके